हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका वीलॉग्स में। भाई आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं बलेनो के टॉप मॉडल यानी कि बलेनो अल्फा का म्यूजिक सिस्टम का टेस्ट करने वाले हैं। इसका साउंड जो कैसा क्या आता है, इसमें जो एक कंपनी फिटेड म्यूजिक सिस्टम आता है जिसमें कि एंड्रॉयड, एप्पल कार प्ले वगैरह सभी सपोर्टेड रहते हैं। चलो तो हम अंदर जाके देख लेते हैं कि कैसा क्या इसका साउंड सिस्टम आता है। तो इसका मैंने एक रिव्यू भी डाला हुआ है, आप जाके देख सकते हो चैनल पे कि क्या क्या आपको फीचर्स इसमें मिलते हैं। मैंने पूरा रिव्यू डाला है, तो आप इसको देख लीजिएगा एक बार। तो ये म्यूजिक सिस्टम आपको जो है कंपनी से प्री इंस्टॉल मिल जाता है। इसमें 4 स्पीकर और ये 2 ट्विटर आपको जो है मिल जाते हैं। तो अब इसमें देख लेते हैं हम कि कैसा क्या साउंड है। ऑब्जर्व करना आप भाई, इसमें ऑक्स से मैं गाने प्ले कर रहा हूँ, ठीक है। ये वॉल्यूम बार यहाँ पे दिया हुआ है। मैक्सिमम वॉल्यूम 40 की है भाई। फुल साउंड करने के बाद भी मजा, बिल्कुल साउंड तो बहुत एक नंबर है भाई। और फुल साउंड करने पे मेरे को ऐसा कहीं पे भी नहीं लग रहा है कि आवाज फट रही है। आप ऑब्जर्व करना। पीछे से हम देख लेते हैं। एक बार साउंड चेंज करके देखते हैं हम। ऑब्जर्व करना आप। भाई फुल साउंड है, मजा आ रहा है बिल्कुल। एक बताऊं आपको मैं, कैमरे में हो सकता है जस्टिफाई नहीं हो रहा हो भाई, बाकी बिल्कुल एक नंबर साउंड आ रहा है भाई। भाई साउंड में तो मजा कंपनी के साउंड में रहता है भाई। जो कंपनी फिटेड जो म्यूजिक सिस्टम रहता है ना भाई, उसका साउंड ही काफी बिल्कुल एकदम जो ओरिजिनल साउंड रहता है ना, वो बात ही अलग रहती है। कुल मिला के मेरे को तो काफी अच्छा जो है इसका म्यूजिक सिस्टम लगा है। आप भी कमेंट करके बताना भाई कि आप जो है कि कौन सा म्यूजिक सिस्टम यूज कर रहे हैं और उसका कैसा क्या साउंड है। बाकी मेरे को इसका साउंड तो भाई बहुत अच्छा लगा, काफी अच्छा लगा मेरे को। तो इसमें तो मेरे को काफी अच्छा लगा म्यूजिक। आप कमेंट करके बताना आपको कैसा क्या लगा है। तो भाई ये था आज की वीडियो में। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो यदि पसंद आया हो तो प्लीज लाइक जरूर कर देना और कमेंट करके बताना भाई आपके कुछ सजेशंस वगैरह हो तो मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।